हीमोटाइसिस जब मुंह से खून आने लग जाता है तो इस खून आने के कई कारण हैं। कई लोग क्या करते हैं, सीधा जब भी वो खांसी करते हैं अगर उनको खून आने लग गया है बहुत ज़्यादा टेंशन में हो जाते हैं। तो ऐसे टेंशन में जाने की ज़रूरत नहीं है। मुंह से जब खांसते हुए खून आता है, जब बिना खांसी के खून आता है तो कैंसर नहीं होता। हर बार कई लोग सोचते हैं कि उनको कैंसर ही हो गया है छाती का या खाने वाली नली का, इसी की वजह से खून आया हुआ है। तो इस वीडियो को देखकर अगर आपके भी किसी आसपास में या आपके किसी को घर में ऐसा हो रहा है तो आप समझ जाओगे कि ये कैंसर से नहीं आ रहा है, इसके और भी बहुत सारे कारण हैं। तो इसका अगर हम करें इलाज की बात, तो इलाज भी लगभग कई लोग हैं बहुत ज़्यादा गलत ट्रीटमेंट इसका ले लेते हैं। क्योंकि किसी भी बीमारी को जानने के लिए 4 चीज़ें हमें पता होना चाहिए किसी की भी ट्रीटमेंट करने के लिए। पहला, वो बीमारी है क्या और क्यों हुई है, जिसको हम बोलते हैं काज। जैसे खून आने लग गया है, वो क्यों आने लगा है, कारण पहले हम जानते हैं बीमारी के बारे में। ये दूसरा स्टेप होता है कि वो बीमारी कौन सी है। अब आगे हम चलते हैं अभी कौन सी बीमारी से वो खून आने लगा है। तीसरा है कि वो खून कैसा आता है, उसके साथ क्या क्या और हमें लक्षण बॉडी में मिलते हैं। और चौथा स्टेप है मेडिसिन। इसीलिए जिनके मुंह से खून आने लग जाता है, बहुत ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं, उनको लगता है कैंसर हो गया है, वो सीधा कहीं से भी उनको दवाइयाँ पता लग जाएं ऑनलाइन या इंटरनेट पे कोई भी, वो यहाँ पे लेने लग जाते हैं और कभी भी वो ठीक नहीं होती। वो इंग्लिश मेडिसिन भी हो सकती है, होम्योपैथी भी हो सकती है, आयुर्वेदा भी हो सकती है जो आपको मिलती है। तो हमने ऐसे नहीं करना है, सीधा यहीं पे नहीं पहुंच जाना है। चौथे नंबर पे हमने पता करना है उसका कारण क्या है, वो बीमारी कौन सी है, उसके साथ और लक्षण कौन से हैं। जब हम कारण का इलाज कर देंगे और बीमारी को पहचान लेंगे कि कौन सी बीमारी से खून आने लगा है, कि ये कैंसर से नहीं आने लगा, ये तो और किसी बीमारी से आने लगा, तो उस बीमारी का इलाज करेंगे तब ये मुंह से खून आना बंद होगा और हम गलत इलाज से बच पाएंगे और आगे चलकर ठीक भी हो जाएंगे। तो चलिए चलते हैं, सबसे पहले जानते हैं कि खून क्यों आता है, कौन सी बीमारियों में आता है। अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो नीचे रेड कलर के बटन को दबाकर आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आपको ऐसी साइंटिफिक बेस्ड जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुंच सके। जो इन्फॉर्मेशन है ऑथेंटिक और रिलायबल सोर्सेज से ली गई है, इनके ऊपर आप ट्रस्ट कर सकते हो। तो हम जानते हैं कौन सी बीमारियों में खून है वो थूक के साथ आने लग जाता है, खांसी करते हैं या नहीं करते हैं तब भी ये आता है। तो सबसे पहले है फीवर। कई लोगों को फीवर की वजह से, जैसे डेंगू का फीवर है, उसके बाद प्लेटलेट काउंट है बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। अगर प्लेटलेट कम हो जाए तो खून बंद नहीं होता। खांसी की करने की वजह से गले के अंदर कोई भी अल्सर हो जाता है, उसके बाद फीवर के बाद भी कई लोगों को खून आने लग जाता है। तो उनको सीबीसी जांच करवा लेनी चाहिए, प्लेटलेट अपने देख लेनी चाहिए कि डेंगू हो गया था, उनके प्लेटलेट अब सही आ गए हैं कि नहीं आ गए हैं। मेरी डेंगू के ऊपर भी एक अलग से वीडियो है जिस पे मैंने बताया गया है कि डेंगू बुखार की बीमारी है ही नहीं, ये बॉडी को और चीज़ों को बर करती है। तो सबसे पहला है इसके अंदर अब ब्रोंकोएक्टाइसिस। ये एक बीमारी है जो बड़े लोगों में होती है। इसके अंदर क्या होता है, छाती के अंदर, फेफड़ों के अंदर जो पाइप है वो पाइप बहुत ज़्यादा खुली हो जाती है, वहाँ पे सोजिश आने लग जाती है। तो ये छाती की ये बीमारी है दमे की, इसके अंदर भी मुंह से खून आने लग जाता है खांसी में। और कुछ ब्लड डिजीज़ हैं जैसे कि हीमोफीलिया है, थैलेसीमिया है, जिनको कुछ कैंसर जैसी ब्लड की बीमारियां हैं, उनके अंदर भी खून है वो जमना कम हो जाता है, पावर उसकी कम हो जाती है। और थोड़ी सी भी एग्जर्शन से खांसी के साथ उनको या बिना खांसी के मुंह से उनको खून चलने लग जाता है। तो हमने उन बीमारियों का इलाज करना है, ना कि खून चलने के बंद करने की मेडिसिन लेनी है। तो हार्ट फेलियर है, जब हार्ट की कैपेसिटी है बहुत ज़्यादा कम हो जाती है पंप करने की खून को। कईयों के दिल का साइज बहुत बड़ा होता है, जिनका हार्ट फेलियर की कंडीशन में है, उनको भी थूक के साथ खून आने लग जाता है। और मिट्रल स्टेनोसिस, हार्ट के अंदर एक वाल्व होता है जिसको हम बोलते हैं मिट्रल वाल्व। अगर इनका किसी के भी स्टेनोसिस है, स्टेनोसिस मतलब कि जो वाल्व है बिल्कुल टाइट होकर एक ही जगह पर फिक्स हो गया है, ऐसी अगर किसी के दिल के अंदर कंडीशन है, उनको भी थूक के साथ खून आने लग जाता है। और उसके बाद है लिवर है। लिवर का बहुत ज़्यादा बड़ा रोल है खून चलने को रोकने के लिए। अगर किसी से भी कहीं से भी खून चलना है तो लिवर कुछ ऐसे
केमिकल उनको बोल लीजिए, जहाँ विटामिन बोल लीजिए, जहाँ ऐसे कंपाउंड बनाता है, कुछ ऐसे चीज़ें बनाता है जो आगे चलकर खून जो चलने लग गया है उसको बंद करने में मदद करती हैं। अगर लिवर आपका फैटी है, या साइज बढ़ गया है, या लिवर में कोई इन्फेक्शन हो गया है, तो खून की जो जमने की पावर है बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो लिवर को इन सभी बीमारियों में खून को रोकने के लिए ठीक करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद है लंग कैंसर और लंग अब्सेस। किसी को लंग कैंसर है या लंग के अंदर बहुत ज़्यादा बड़ा अल्सर बन गया है, उनके अंदर भी थूक के साथ खून आने लग जाता है। ईसोफेगस की बीमारी होती है एक। अगर ईसोफेगस होती है खाने वाली नली है, जो हमारी सांस लेने वाली नली है उसी के साथ जुड़ी होती है। अगर वहाँ पे ऊपर वाली साइड बिल्कुल खाने वाली नली बंद हो जाए, आपने सुना भी होगा कि इनकी खाने वाली नली या किसी की वो बिल्कुल टाइट हो गई है, बंद हो गई है, या उनके अंदर सूजन हो गई है, या वहाँ पे छाले हो गए हैं, अल्सर हो गए हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी खांसी के साथ खून आने लग जाता है। किसी को बहुत ज़्यादा लंबे समय से खांसी चल रही है, बहुत ज़्यादा लॉन्ग टाइम से उसको कफ चल रही है, उसको भी हेमाटाइटिस खांसी के साथ खून आने लग जाता है। क्योंकि लंबा समय खांसी चलने से जो गले के अंदर वाली लेयर होती है, जो तय होती है, जिसने सिक्रीशन पानी छोड़ना होता है गले के अंदर, वो बिल्कुल सूख जाती है लंबा समय खांसी करने से। तो उसके बाद सूखने की वजह से, वहाँ से खांसी करने की वजह से वो छिल जाती है और वहाँ से खून आने लग जाता है। अगर कुछ विटामिन्स की कमी हो जाए, जैसे कैल्शियम की, विटामिन के की, विटामिन सी की, अगर इनकी किसी के अंदर डेफिशिएंसी हो जाए, ये तीनों विटामिन हैं चाहिए हैं खून को जमने के लिए, अगर ये किसी वजह से कम हो जाए तब भी खून चलना है वो खांसी के साथ बंद नहीं होता है। एडेनॉइड है, ये दिक्कत मिलती है बच्चों के अंदर। एडेनॉइड है, ये एक तरह की आप बोल सकते हो टिश्यू है, एक तरह का मांस का टुकड़ा है जो नाक के पीछे वाले हिस्सों में जुड़ा होता है। ये बच्चों के अंदर ज़्यादा होता है। जब भी बच्चे सोते हैं, उनका सोते सोते ही नाक से खून चलने लग जाता है, मुंह से खून आने लग जाता है जब वो उठते हैं। तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं होती। अगर बच्चों में ये एडेनॉइड बढ़ा हुआ है तब भी उसके मुंह से खून, जब वो सोया हुआ है या जागता हुआ है, नाक से खून आने लग जाता है। तो ऐसी कई बीमारियां हैं जिनके अंदर थूक के साथ खून आने लग जाता है। तो हमने उन बीमारियों का इलाज करना है, उन बीमारियों का कारण पता करना है। जैसे फीवर में हम CBC की रिपोर्ट निकलवा कर देखेंगे, प्लेटलेट लेवल कैसा है, उसके विटामिन की जांच करवाएंगे, कहीं कैल्शियम की कमी तो नहीं है, पोटाशियम की कमी तो नहीं है, विटामिन सी की कमी तो नहीं है, लीवर तो नहीं ख़राब है उसके, हार्ट का वाल्व तो नहीं ख़राब है, हार्ट फेलर तो नहीं है, खून की कोई और बीमारी तो नहीं है, खाने वाली नली तो नहीं उसकी ख़राब है। तो ये सारी बीमारियों के कारण थूक के साथ खून आने लग जाता है, जिसको हेमाटाइटिस बोल देते हैं। तो गलती यहीं पे करते हैं सभी लोग, इसकी डायरेक्टली मेडिसिन लेने लग जाते हैं। पहला, दूसरा और तीसरे जो बीमारी को ठीक करने के स्टेप है उनको भूल जाते हैं, सीधा यहाँ पे आ जाते हैं। कहीं से भी उनको पता लग जाए कि होम्योपैथी की हेमामेलिस आती है, मिलीफोलिम आती है, ये आती है, पर इनसे एक बार खून तो ज़रूर रुक जाता है। हमने सीधा खून रोक दिया, पर बीमारी तो वैसी की वैसी पड़ी है। मेडिसिन नो डाउट काम करती है, चाहे आप इंग्लिश में विटामिन के इंजेक्शन लेते हो, या आयुर्वेदा के अंदर ग्लोए लेते हो, या कोई और मेडिसिन लेते हो, काम तो ज़रूर करती है, पर ये बीमारी नहीं ठीक हो पाती है। एक दिन इसी वजह से बीमारी इतना बढ़ जाती है कि बीमारी को हम ठीक ही नहीं कर पाते वहाँ पे, क्योंकि हम सीधा इसकी मेडिसिन लेते रहे कि थूक से खून आता है, ये बीमारी तो वैसे ही छोड़ दी हमने। मान लो किसी पेशेंट को था हार्ट फेलर, उसकी वजह से उसको खून आ रहा था, ये तो आपने ऐसे ही छोड़ दी, बस खून बंद करने की कहीं से मेडिसिन पता लगी वो आपने ले ली है। तो ऐसे नहीं करना है, हमने पता करना है खून क्यों आ रहा है, उस बीमारी को हमने डायग्नोसिस बनाना है कि कौन सी बीमारी से हुआ है। हमें पता लग गया कि हार्ट फेलर से ये हेमाटाइटिस हो रहा है, तो हार्ट फेलर का हमें ट्रीटमेंट ले लेना है। तो ऐसे आंख बंद करके मेडिसिन नहीं खानी चाहिए, कहीं से भी पता लग जाए डॉक्टर से प्रॉपर चेकअप करवाना चाहिए, बीमारी का पता करके बीमारी का ही इलाज लेना चाहिए, ऐसे डायरेक्टली मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप ज़रूर सपोर्ट करें इस चैनल को, ताकि मैं आपके लिए फ्री टाइम निकाल कर ऐसी अच्छी वीडियो साइंटिफिक बेस्ड हैं उनको बना सकूं, वो आप तक पहुंच सके। तो वीडियो देखने के लिए थैंक्स।